मेरी तरफ से आप सबको मुबारकबाद, आवाज़ के तमाम अमले को मुबारकबाद, खासतौर पर आतिफ साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत शुक्रिया। Hi, my name is Nasir Abdullah, and I want to congratulate Awaz-The Voice, run by a great team with Athir and everybody else. The very, very best. You're doing a great job. Hi, I'm Temina Rizvi and I congratulate Awaz-The Voice for completing 3 years. मैं हिना इकबाल फ़ैशन मॉडल और आतिर साहब को बहुत सी बधाई दूंगी क्योंकि 3 साल उन्होंने कंप्लीट किए हैं और आज सबको एक साथ देखकर बहुत अच्छा लग रहा है, मुस्लिम कम्युनिटी और मेरी बेस्ट विशेस उनको। मैं मेजर मोहम्मद अली शाह हूँ, एक अंतर्राष्ट्रीय टेडएक्स स्पीकर और एक डिफेंस एनालिस्ट। मेरा सौभाग्य है कि मैं बहुत बार आवाज़ द वॉइस पे मैंने अपनी आवाज़ दी है और मैं आवाज़ द वॉइस को बहुत बहुत मुबारक देता हूँ तहे दिल से कि उन्होंने 3 साल में भैया ग्रेजुएशन हो जाता है, ठीक है ना। 3 साल बखूबी इन्होंने बड़े अच्छे से जिस तरीके से अपना छाप छोड़ा है देश के कोने कोने में, देश के ही नहीं दुनिया के कोने कोने में, हर जगह पे आवाज़ द वॉइस, आवाज़ द वॉइस। क्या आवाज़ है भाई, मैं ये बोलूँगा और मैं यही कामना करता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ और यही दुआ करता हूँ कि आवाज़ द वॉइस की आवाज़ और बुलंद हो। शुक्रिया बहुत बहुत, जय हिंद। My best wishes to Awaz on completion of the 3-year period. It has been a great vision with which the entire team has achieved this milestone, and I hope you continue to serve the entire community and everybody with the same passion and achieve new greater heights, and best wishes for the future. Thank you. थैंक यू सो मच। मैं बहुत मुबारकबाद देना चाह रही हूँ आवाज़ द वॉइस को, उनके 3 साल कंप्लीट होने पर। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो आई रियली कंग्रेचुलेट द आवाज़ द वॉइस के एडिटर को भी और पूरी टीम को गहरी दिल से मुबारकबाद। मैं इस चैनल का आज के 3 साल पूरा होने पर अपने तहे दिल से दुआ भी करता हूँ और शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि आपने मुझे याद किया। जय हिंद, जय भारत।